आगे ले अड़ लगाऊंगा तेरी। चल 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 दी आवाज किसी आवा आगे ले पर आवाज तो दिखा आगे ले पूरी। हाँ स्टार या मोटर की साफट भी उसका है। इस तरह मिस्त्री नहीं करा मोटर की होगी मोटर की साफट है एक बार जुगर सक तो स्टार का भी है लेकिन यह आवाज इसकी भी उसका है साफट की भी 100% तो स्टार है उसका है। चल लगा दे अड़ा। तो भाई दोस्तों जैसा कि आप सभी ने देखा इस गाड़ी के अंदर आवाज आई हुई है। जहाँ तक हमारा आइडिया 90 से 95% तो इसके स्टार गए हुए हैं। डिफेंसर के अंदर जो गुच्छा होता है या इसकी मोटर की साफट होती है उसमें फाल्ट होती है। तो आप वीडियो में एंड तक बने रहना, दिखाते हैं आपको कि अगर आपकी गाड़ी के अंदर ऐसी आवाज आए तो आपने क्या चीज का ही काम करवाना पड़ेगा। तो भी दोस्तों दोनों साइड से टायर खोल दिए और मोटर बाहर निकाल दी, फेंसर बाहर निकाल दिया। अटिए पर थोड़ा सा जहाँ पे लग रहा था नहीं, देखो ये साबट होती है जो मोटर की साबट है, इसके अंदर ही फॉल्ट हो सकता था। इसकी मतलब ये जो दांते हैं नहीं अगर घिस जाए तो भी ऐसी आवाज़ का हमें सामना करना पड़ता है। और जो 90 से 95% हमें श्योर थे कि इसके स्टारों के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है। मिस्त्री जी अच्छा एक बार साफ करो थोड़ा सा। तो भाई जो हमने बोला था कि इसके 90 से 100% स्टारों के अंदर कमी है। देखो स्टार घिसे हुए हैं और इसके भी दांते घिसे हुए हैं। देखो यहाँ से थोड़े डाउन देखो डाउन रहा दाता, ये दाता डाउन है, ये दाता डाउन है, जिसकी वजह से अगर आपके गुच्छे के अंदर प्रॉब्लम आएगी गाड़ी के अंदर तो गाड़ी क्या फॉल्ट दिखाएगी। एक्सेल की भी थोड़ी डाउन है तो ये खर खर की आवाज जो आपने आवाज देखी थी उस आवाज का आपको सामना करना पड़ेगा, क्योंकि स्टार जाने के बाद ही गाड़ी आवाज करती है। 5% हमें चांस लग रहा है कि मोटर की साफट में प्रॉब्लम है और 95% हमें लग रहा था कि इसके स्टार गए हैं। तो आपने कुछ नहीं करना भाई, ऐसी कमी आपके साथ आती है तो एक तो आपने नया ही गुच्छा डलवाना, कोई पुराना गुच्छा मत डलवाना और नया तेल डालना, राजी बोर्ड लगा के अच्छे तरीके से फिट करना। जिस तरीके से आप प्रॉपर खोलते हैं पूरी खोलने की और बांधने की वीडियो इस चैनल पर आपको बहुत मिलेंगी। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से रेगुलर जुड़े रहे भाई। कुछ भी पूछना हो दोस्तों आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर कहीं ना कहीं मिल जाएगा इस चैनल पर, तो आप वहाँ से हमारा नंबर लेकर कुछ भी हमसे पूछ सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी हेल्प करेंगे।